देख सकते हैं ये जो है चिकन, देसी चिकन बना रहा है और इसका खुशबू बहुत ही अच्छा आ रहा है और इसका पीस तो बहुत ही अच्छा है। ये घर में बना रहा है, जो है चूल्हे पे बना रहा है, बहुत ही बेहतरीन से बनेगा, खुशबू बहुत अच्छा आ रहा है। पीस दिखा दीजिए भैया। देख सकते हैं कितना सॉलिड पीस है, ये हड्डी वाला भी पीस है। ये देखिए लॉलीपॉप बहुत ही बेहतरीन से बन रहा है। वाह क्या बात है, ये टेस्ट किया जाएगा। अब लगभग बन के रेडी हो ही चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।